أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله قال النبي صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته تمام تعريفين الله رب العزة کے لئے لائق اور زیبا ہے جو ساری دنیا کا خالق و مالک ہے درود و سلام ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ساری دنیا کے لیے رحمت اور آخری پیغمبر بنا کر بھیجے گئے اللہ راضی ہو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے جنہوں نے اس دین کی خدمت کی خاطر کوئی کسر باقی نہ رکھی اور یہ بھی میری دعا ہے کہ اللہ ہمارے اٹھنے بیٹھنے کو ہماری نیک نیتوں کو ہمارے عبادات کو اور ہماری ہر اچھی کوشش کو اللہ قبول کرے اور اس کا دنیا اور آخرت میں بہترین بدلہ عطا کرے محترم حضرات اور خواتین آج کے اس محفل میں ماں باپ کی ذمہ داریاں اس عنوان پر چند اہم چیزوں پر انشاءاللہ میں روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا محترم حاضرین اللہ رب العالمین قرآن مجید میں سورة الکہف میں ارشاد فرماتا ہے کہ المال والبنون زینة الحیاة الدنیا کہ مال اور اولاد یہ دنیاوی زندگی کی ایک بہت بڑی زینت ہے اس دنیا میں اللہ نے بہت ساری نعمتیں انسان کو عطا کی ہیں جس میں سے اولاد کو ایک اہم نعمت بتایا ہے اور اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کہ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء کہ آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہت اللہ ہی کے لیے ہے اور وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے جس کو چاہتا ہے اولاد نر اولاد عطا کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے مادہ اولاد عطا کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے دونوں عطا کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ان کو بانج بنا دیتا ہے یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے اللہ کی قدرت کا اظہار ہے کہ اللہ نے اس دنیا میں اپنے بندوں کو آزمانے کے لیے بہت سارے وسائل اللہ نے یہاں پر رکھے ہیں بہت سارے راستے اللہ نے رکھے ہیں جس میں سے اولاد بھی اللہ کی ایک آزمائش ہے تو جسے اللہ نے اولاد سے نوازا ہے ان پر کچھ ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں اولاد ملنا اگر خوش نصیبی ہے تو اولاد نہ ملنا یہ بد نصیبی کی علامت نہیں ہے اگر کسی کو اولاد اللہ نے نہ دی ہو تو وہ ہرگز ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ اللہ ظالم ہے اللہ نے ان کو بد نصیب بنا دیا ہے
अल्लाह ने उनके कोख को ऐसे ही बेरहमी से छोड़ दिया है, ऐसी बात नहीं है। अल्लाह अगर कुछ नियामतें देता है तो उसके साथ साथ कुछ ज़िम्मेदारियां भी आयद होती हैं। तो औलाद मिलने पर अल्लाह की इस नियामत का शुक्रिया अदा करना अल्लाह के बंदों पर वाजिब है, फ़र्ज है। और उसके साथ इस नियामत के की क़द्र और अहमियत को जानते हुए उनकी तरबियत, उनकी तालीम और उनकी नशो नुमा पर ध्यान देना ये एक मुसलमान का फ़र्ज़ बनता है। मोहतरम हज़रात, अल्लाह सुबहाना व तआला सूरतुल मुनाफिकीन में सूरतुल मुनाफिकुन में यह आयत फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, कि ऐ ईमान वालो तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद अल्लाह के ज़िक्र से तुम्हें गाफिल ना कर दे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि इंसान अल्लाह की इस नियामत को अल्लाह की एक आजमाइश समझे, एक अमानत समझे और उसका पूरा हक़ अदा करे, और उसके साथ ही अपनी माल और अपनी औलाद के पीछे इतना गाफिल ना हो जाए कि अल्लाह को ही भूल जाए। सूरह तहरीम की आयत नंबर 6 में अल्लाह फरमाता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू कु अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा व कूदुहा अन्नास वल हिजारा, कि ऐ ईमान वालों अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ जिसका ईंधन पत्थर और इंसान होंगे। तो इससे ये बात मालूम होती है कि अल्लाह की इस नियामत को पाने के बाद उस नियामत की कदर जानते हुए उसके लिए कोशिश करना, यानी उनको सही तालीम तरबियत और इस्लाम की सही रहनुमाई करना और उन्हें एक अच्छा मुसलमान बनाने की कोशिश करना, ये हर माँ बाप की ज़िम्मेदारी बनती है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु के लिए एक अच्छी दुआ की थी और उस दुआ की बरकत उन्होंने अपनी ज़िंदगी ही में देखी थी। اللهم اكثر ماله وولده وبارك له فيه اللهم اكثر ماله وولده وبارك له اي پروردگار اي الله انس بن مالک کے مال اور ان کے اولاد میں تو برکت عطا فرما، اس میں زیادتی عطا فرما اور اس کے ساتھ ہی اس میں برکت بھی عطا فرما۔ تو انس بن مالک رضی اللہ عنہ अपनी ज़िंदगी ही में अपनी औलाद, अपने पोते, अपने नवासे, तकरीबन अपने ख़ानदान जो है 100 अफराद से ज़्यादा जो है अपने ख़ानदान को उन्होंने पाया। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत का नतीजा है। तो लिहाजा यहाँ पर हमने जान लिया कि औलाद अल्लाह का एक तोहफ़ा है जिसकी क़दर करना माँ बाप की ज़िम्मेदारी है, और उसके साथ ही उनकी तरबियत के पहलू पर भी नज़र रखना चाहिए। सबसे पहली बात, एक इंसान को सालेह औलाद के लिए क्या कोशिश करना चाहिए? सबसे पहली कोशिश ये हो कि वो अल्लाह से सालिह बीवी का इख्तियार, यानी नेक बीवी के लिए अल्लाह से दुआ करें और सालिह बीवी का इख्तियार करें, क्योंकि बीवी अगर नेक हो
तो औलाद भी नेक होंगे। बीवी अगर नमाजी होगी तो बच्चे भी नमाजी होंगे। यानी जैसे जैसे दरख्त होगा उसी तरह का फल भी मिलेगा। अगर कोई इंसान कांटेदार दरख्त को बोए और उसे अच्छे फल की जो है अगर उसने जो है तमन्ना की तो ये उसकी बेवकूफ़ी की अलामत होगी। तो लिहाजा सबसे पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि वो नेक बीवी के लिए दुआ करे और नेक बीवी का इंतखाब करे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुनकहुल मरअतु लिअरबईन लिमालिहा वलिजमालिहा वलिहसबिहा वलिदीनिहा फज़फर बिदातिद्दीन। चार चीज़ों के लिए आमतौर पर निकाह किया जाता है, माल को देखकर, जमाल को देखकर, हसब और नसब को देखकर और चौथी बात दीन को देखकर। आम तौर पर यहूदी कौम में माल को देखकर जो शादी की जाती थी और ईसाइयों में खूबसूरती को देखा जाता था। कौम अरब में हसब और नसब को ज़्यादा अहमियत दी जाती थी और इस्लाम ने इन तीनों चीज़ों से ऊपर जो चीज़ बताई थी वो थी दीन। यानी इस्लाम जिस औरत में हो, अच्छे अखलाक जिस औरत में हो, जिस औरत में तौहीद हो, जिस औरत में तकवा हो, उसका इंतखाब इस दुनिया ही में उसको जन्नत मिलने का जो एक ज़रिया बन जाता है। क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अद्दुनिया कुल्लुहा मता व खैरु मताई दुनिया अल मरअतु सालिहा, कि दुनिया एक बेहतरीन फ़ायदेमंद चीज़ है। दुनिया की हर चीज़ इंसान के लिए फ़ायदेमंद है लेकिन उसमें सबसे बेहतरीन चीज़ यह है कि इंसान को कोई सालिह बीवी मिल जाए, ये बहुत बड़ी नियामत है। आज हम देखते हैं कि बहुत सारे घरों में लड़ाई, झगड़े, परेशानियां और बेइत्मीनानी बहुत ज़्यादा फैल रही है। आज कोई घर ऐसा ना होगा जिसमें झगड़ा ना होता हो, कोई घर ऐसा ना होगा जहां पर परेशानियां ना हो, इल्ला मर रहम रब्बी। और उसकी वजह यही है कि औरत को अल्लाह का जो हक है और अपने शौहर का जो हक है, ये इसका जो है उसे इल्म होना चाहिए। अपना जो फरीज़ा है उसको अंजाम देने में उसे खुशी होनी चाहिए। ऐसा ना समझे कि जो है ये मुझ पर बोझ है, ये जो है मुझ पर बोझ है। ऐसी औरत जो अल्लाह का भी हक अदा करती है और अपने शौहर का भी हक अदा करती है, अल्लाह उसे दुगना अजर अता करता है। तो लिहाजा एक सुकून की ज़िंदगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नती औरत की निशानी बताते हुए फरमाया कि इदा नज़र इलैहा सर्रहु, इदा नज़र इलैहा सर्रत हो। यानी जब शौहर अपनी बीवी को देखे तो उसका दिल खुश हो जाए, उसकी जो खिदमत है, उसका जो काम है, उसको देखकर शौहर का दिल खुश हो जाए। यही जो है एक मोमिन मिसाली बीवी की अलामत बताई गई है, एक जन्नती औरत की मिसाल बताई गई है। और एक दूसरी हदीस में हम देखते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो औरत जो जिसके अंदर ये चार चीज़ें पाई जाती हों उसे जन्नत की बशारत दी है। वो क्या चार चीज़ें हैं? अल मरअतु इदा सल्लत खमसहा व सामत शहरहा व अताअत ज़ौजहा व अहसनत फरजहा।
कि अगर औरत इन चार चीज़ों पर अमल कर ले, قِيلَ لَهَا اُدْخُلِي مِنْ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ الثَّمَانِيَةِ حَيْثُ تَشَائِنَا, یعنی جو عورت پانچ وقت کی نماز کی پابندی کرے اور رمضان کے روزے رکھے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے اور اپنے شرمگاہ کی حفاظت کرے, ان چار چیزوں پر اگر کوئی عورت جو ہے مکمل پابند ہے تو جنت کی خوشخبری بتائی گئی ہے. اور یہ کہا گیا ہے کہ کل قیامت کے دن اسے بلایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ جنت کے 8 دروازے تمہارے لیے کھلے ہوئے ہیں, تم جس دروازے سے چاہو داخل ہو سکتے ہو. تو ایسی عورت کا انتخاب, ایسی عورت کا انتخاب بہت ضروری ہے جو شوہر کی عزت کرے, شوہر کا احترام کرے اور شوہر کو سکون عطا کرے. ایسی عورت کی جو ہے اس کا اختیار اور انتخاب ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں واقعات کی روشنی میں, جب ہم دیکھتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے ملاقات کے لیے آتے ہیں. بوڑھے آدمی کو جب ان کی بیوی جو ہے دروازے پر دیکھتی ہے تو پوچھتی ہے کہ آپ کون ہیں, تو اس سے پہلے ابراہیم علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ تمہارا گزارا کیسے چل رہا ہے. تو عورت کہتے ہیں, اسماعیل علیہ السلام کی بیوی کہتے ہیں کہ ہم تو بہت تنگی میں ہیں, ہم تو پریشانی میں ہیں, بہت فقر و فاقہ کی زندگی گزار رہے, بہت تنگی سے ہم لوگ زندگی گزار رہے ہیں. یہ سن کر ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ آپ کے شوہر جب آئیں تو ان سے کہو کہ گھر کا چوکٹ بدل دو, اتنا ہی کہو. تو اسماعیل علیہ السلام جب واپس آتے ہیں, شکار کو گئے ہوئے ہوتے ہیں, واپس آتے ہیں تو ان کی بیوی کہتے ہیں کہ ایک بوڑھے آدمی آئے تھے اور انہوں نے ایسے ایسے کہا, انہوں نے یہ سوال کیا اور میں نے یہ جواب دیا, تو انہوں نے آخر میں ایسے کہا کہ گھر کا چوکٹ بدل دو. تو اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو آئے تھے وہ میرے والد تھے, ابراہیم علیہ السلام تھے, اور انہوں نے کہا کہ میں تم کو طلاق دے دوں, لہذا انہوں نے جو ہے طلاق دے دی. پھر چند مہینوں کے بعد پھر ابراہیم علیہ السلام پھر اپنے بیٹے کی زیارت کے لیے آتے ہیں, دیکھنے کے لیے آتے ہیں, تو دوسری بیوی ہوتی ہیں تو ان سے پوچھتے ہیں کہ گھر کا گزارا کیسے چل رہا ہے, تو کہتے ہیں کہ الحمدللہ, اللہ کی بہت بڑی نعمتیں ہیں, اللہ کا شکر ہے, اس کا احسان ہے. تو ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب تمہارے شوہر آئیں تو ان سے کہو کہ گھر کی چوکٹ کو باقی رکھنے دو. جب اسماعیل علیہ السلام شکار سے واپس آتے ہیں تو ان کو سارا ماجرا سنایا جاتا ہے, تو اسماعیل علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ جو آئے تھے وہ میرے والد تھے اور انہوں نے کہا کہ تم سے بہت خوش ہیں اور تمہارے ساتھ زندگی گزارنے کو انہوں نے جو ہے کہا ہے. تو دیکھیے کہ جو شکوا شکایت عورتوں میں جو خاص طور پر پایا جاتا ہے, یہ ایک بہت بڑی بے دینی کی علامت ہوتی ہے. انسان کے اندر ہمیشہ شکر کا جذبہ ہونا چاہیے, خاص طور سے ایک عورت کو اپنے شوہر کی کمائی چاہے کم ہو یا زیادہ اسی پر جو ہے قناعت کے ساتھ حلال کمائی جو بھی ملتی ہے اسے جو ہے قناعت کے ساتھ جو ہے گزارنے کی کوشش کریں اور اللہ کا شکر ادا کریں. یہی جو ہے ایک گھر میں جو ہے سکون لے آتا ہے. ورنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے عورتوں کے لیے جہنم کی وعید بتائی ہے, جہنم کی وعید سنائی ہے, جہنم سے ڈرایا ہے کہ رأیتکن اکثر اہل النار, میں نے دیکھا کہ جہنم میں
عورتیں زیادہ ہیں, تو اس کا جب سبب پوچھا گیا تو کہا کہ تکفرن اللہ و تکفرن العشیر, اللہ کا بھی اللہ کی بھی ناشکری کرتے ہو اور شوہر کی بھی ناشکری کرتے ہو. تو لہذا یہاں پر نیک بیوی کا انتخاب یہ نیک اولاد کے لیے یہ بنیاد ہے, یہ ضروری ہے. اگر کوئی انسان یہاں پر غلطی کرتا ہے تو اس کے بعد اس غلطی سے پھر واپس نکلنا, باہر آنا اس کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس کی زندگی سے جو اگر وہ سچا مسلمان ہے, نمازوں کی پابندی اس کے اندر ہے, دینداری اس کے اندر ہے, تو اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہو جاتا ہے کہ ایسے عورت کے ساتھ جس کے پاس دین نہ ہو, جس کے اندر بے دینی ہو, اس کے ساتھ جو زندگی گزارنا اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہو جاتا ہے, ایک بہت بڑی آزمائش ہو جاتی ہے. تو لہذا یہاں پر اس بات کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کا جو ہے ہمیشہ خیال رکھنا چاہیے کہ جو ہے ہمیشہ نیک بیوی کا انتخاب کریں. اور دوسری بات, جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نیک بیوی کا انتخاب کرنے کا موقع دیا تو اللہ کا شکر ادا کریں, اور اس کے بعد جب میاں بیوی جو ہے ملیں تو یہ دعا کریں کہ اللہم جنبنا من الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا. یہ اولاد کی تربیت میں ایک بہت اہم رول ہے کہ اللہ جو اولاد ہم کو تو دیتا ہے اس کو بھی تو شیطان سے حفاظت فرما اور ہمیں بھی تجھے شیطان سے حفاظت فرما. تو اس دعا کی برکت یہ ہوتی ہے کہ اولاد جو ہے مطیع و فرما بردار ملتی ہے, اور جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس اولاد کو جو ہے ماں باپ کی خدمت کرنے والا, ماں باپ کی اطاعت کرنے والا بنا دیتا ہے. یہ اس دعا کی برکت کا نتیجہ ہوتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جب اللہ نے اولاد دی ہو تو ان کے کچھ حقوق ہوتے ہیں. ماں باپ پر اولاد کے چند حقوق ہیں. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ جو ہے اللہ کا شکر ادا کرے, اللہ کا شکر ادا کرے, کیونکہ اللہ کی ایک بہت بڑی نعمت ملی ہے. اور اس کے بعد اچھا نام رکھے, اچھا نام رکھے اور اس کا عقیقہ کریں اور اس کی جو ہے تعلیم و تربیت کا اہتمام کریں. یہ اہم ذمہ داریاں ماں باپ پر عائد ہوتی ہیں. ایک اچھا نام رکھیں اور عقیقہ کریں اور ان کی تعلیم و تربیت کا اہتمام کریں. اس میں عقیقہ کرنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ عقیقہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت بتائی گئی ہے, اور اس سے دنیا میں اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اللہ اس اولاد کو بڑی بیماریوں سے حفاظت فرماتا ہے, بڑی بیماریوں سے حفاظت مل جاتی ہے عقیقہ کرنے سے, کیونکہ یہ جان کا صدقہ جو دیا جاتا ہے اس سے جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس بچے کی حفاظت فرماتا ہے. اور تعلیم و تربیت یعنی ان کو دین سکھانا, ان کو دین کے جو اصول ہیں ان اصولوں کی رہنمائی کرنا, قرآن سکھانا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سکھانا, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دل میں جاگزی کرنا, صحابہ کی عظمت ان کے دلوں میں جو ہے پیدا کرنا, یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. ماں باپ بچپن ہی سے بچوں کے دلوں میں یہ جو عظمت پیدا کرتے ہیں اور ان کے لیے جو دعا کرتے ہیں اس کا بہت اچھا ثمرہ ان کو ملتا ہے, بچوں کو ملتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ بچپن میں ان کی بینائی چلی گئی تھی, نابینا ہو گئے تھے, لیکن ان کی ماں نے جو ان کے لیے اتنی دعا کی اللہ نے ان کی بینائی کو واپس کر دی. یہ ماں کی دعا کا نتیجہ ہے. اللہ جو ہے چند لوگوں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا, جس میں سے ماں باپ کی دعا بھی ایک اہم ہے. تو لہذا ہمیشہ ماں باپ اپنی اولاد کو دعا دینے والے رہیں, ہمیشہ دعا دیں, اور انہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, اللہ کی محبت ان کے دل میں پیدا کریں. اور
बचपन ही से जो उनकी जो तरबियत है, उनको जो है नमाज की अहमियत बताना, उनको जो है अंबिया के किस्से सुनाना और उनको कुरान सिखाना, हदीस सिखाना, ये तरबियत जो है ये उनकी ज़िंदगी के लिए एक बुनियाद की हैसियत रखता है। बुनियाद अगर मजबूत हो तो जो है इमारत बहुत मजबूत होती है, अगर बुनियाद सही ना हो तो उसके बाद जितनी भी मेहनत हो, जितनी भी मेहनत करें वो नाकाफ़ी होती है। तो लिहाजा इंसान का जो दिमाग है जब खाली होता है तो उस दिमाग में अच्छी चीज़ें अगर डाली जाएं तो जो है वहाँ पर बुरी चीज़ें पैदा नहीं होती, बुरे ख्यालात जन्म नहीं लेते, क्योंकि फितरत जो है इंसान की जो फितरत है वो फितरत सलीमा कही जाती है। कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा फअबवाहु युहविदानिहि औ युनस्सिरानिहि औ युमज्जिसानिहि। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर पैदा होने वाला हर बच्चा जो है ये फितरत पर पैदा होता है। फितरत सलीमा यानी इस्लाम उसके दिल में अल्लाह ने फितरी तौर पर डाल दी होती है, लेकिन उसके जो माँ बाप होते हैं उसको यहूदी या नसरानी या मजूसी बना लेते हैं। तो जिस माहौल में वो पैदा होता है उसी माहौल में वो ढल जाता है। तो लिहाजा बच्चों के जो जहन में अच्छी बातें और अच्छे किस्से उनको जो है सुनाना, उनको कुरान के सूरे याद करवाना, हदीसें याद करवाना, हर चीज़ की जो है तालीम उनको देना, ये माँ बाप की जिम्मेदारी होती है। उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास एक वाक़या, एक आदमी आते हैं और वो अपने बेटे की शिकायत करते हैं कि मेरा बेटा जो है मेरी बात नहीं मानता, मुझे कोई मदद नहीं करता, मेरी इताअत नहीं करता, मुझे जो है एक बाप होने के हैसे से मेरा जो हक है वो हक अदा नहीं करता, तो इसको मेरी नाफरमानी करता है। तो उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उनके लड़के को बुलाया और उनसे पूछा कि तुम अपने बाप की इज्जत क्यों नहीं करते, अपने बाप का एहतराम क्यों नहीं करते, अपने बाप के हकूक़ को क्यों अदा नहीं करते। तो उन्होंने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, मेरे जो बाप हैं उन्होंने मेरे साथ मेरा जो हक है वो हक उन्होंने अदा नहीं किया। क्या हक था? पहला हक तो ये था कि अच्छी माँ का इंतखाब करते, मेरे लिए अच्छी माँ का इंतखाब करते, लेकिन उन्होंने, मेरे बाप ने एक लौंडी का जो इंतखाब किया और वो भी एक हबशी लौंडी का इंतखाब किया। दूसरी बात, उन्होंने मुझे कुरान की एक आयत भी नहीं सिखाई। और तीसरी बात, उन्होंने मेरा नाम जुअल रखा। जुअल उस कीड़े को कहते हैं जो गंदगी को ढकेल कर ले जाता है, उस कीड़े को जो है जुअल कहा जाता है। तो मेरा नाम उन्होंने जुअल रखा। तो मेरे जो तीन हकूक़ हैं उन हकूक़ की अदायगी उन्होंने नहीं की। तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने बाप को देखकर कहा कि तुम्हारे बेटे ने तुम्हारे साथ नाफरमानी करने से पहले, यानी जो जिसको उकूक कहा जाता है, तुम्हारे बेटे ने तुम्हारी नाफरमानी करने से पहले कई साल पहले तुमने जो उसके हकूक में जो नाफरमानी की है, मतलब उसकी हकूक में की अदायगी में तुमने कोताही की है, तो कितनी बड़ी बात है। तो लिहाजा अच्छी बीवी का इंतखाब और बच्चे का अच्छा नाम और उसे कुरान सिखाना, ये उनका हक है। उन हकूक में अगर कोई कमी होगी तो अल्लाह के पास जवाबदही ज़रूरी है। मोहतरम हजरात, यहाँ पर और चंद अहम बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ
कि बच्चों के साथ बेजा सख्ती भी नहीं करनी चाहिए। माँ बाप जो है, माँ बाप की जिम्मेदारी होती है कि बच्चों की तरबियत जब हम करें तो उनके जो ज़रूरियात हैं ये तो करना ही है, यानी उनको खाना, उनके कपड़े का इंतज़ाम करना और जो उनकी तालीम का इंतज़ाम करना, ये उनके हुकूक में से ही। लिहाजा माँ बाप जो है उन जिम्मेदारियों में कोई कोताही ना बरतें, ख़ास तौर से आज के माहौल में। आज के माहौल में दीनी तालीम और दुनियावी तालीम दोनों जो है अपने बच्चों को देना, ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। अगर जो है दीनी तालीम में कोई कमी हुई तो बच्चे जो बेदीन बनकर निकल जाएंगे, क्योंकि माहौल इतना पुरफितन है, फितनों से भरा इस जो दौर है, इस दौर में जो है बच्चों को अपने काबू में रखना और उन्हें जो है मुती और फरमा बरदार बनाना, ये बहुत जो है एक चैलेंज बना हुआ है। लिहाजा शुरू ही से इसका अहतमाम करें। उसके बाद माँ बाप जो है बच्चों के साथ इस रवैये में अहम चीज़ जो है ये बताई जाती है कि बच्चों के मामले में बेजा सख्ती जायज़ नहीं है। बच्चों के मामले में कुछ माँ बाप ऐसे होते हैं कि जो उनको हमेशा बुरा भला कहते हैं, छोटी छोटी बात पर उनको डांटते रहते हैं, छोटी छोटी बात पर उनको जो है कोसते हैं, छोटी छोटी बात पर उनको गाली भी दे देते हैं, ये बेजा सख्ती। हाँ, अगर कोई गलती हुई है तो डांटना ज़रूरी है, लेकिन वो भी जो है एक दायरे में, एक हद में रहते हुए उसको जो है अमल करना चाहिए। लेकिन बेजा सख्ती, बहुत ज़्यादा गाली देना या बहुत ज़्यादा मारपीट करना, ये जो है बच्चों के दिलों में एक एहसास कमतरी पैदा कर देती है, जिसको इन्फेरियरिटी कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। ये एहसास कमतरी अगर बच्चों में पैदा हो गई तो बच्चे तरक्की नहीं कर पाएंगे, उनके अंदर एक डर बैठ जाता है और वो जो है मसाइल का सामना नहीं कर पाते हैं, चैलेंजेस को फेस नहीं कर पाते हैं। ये उनके अंदर जो उनका जो खुद जो जो एतमाद कहा जाता है, जिसको कॉन्फिडेंस कहा जाता है, वो जो है वो खुद एतमादी उठ जाती है। तो लिहाजा हम देखते हैं कि अरब कौम में जो माँ बाप होते हैं अपने बच्चों को जो है बहुत ज़्यादा जो उन पर जो है उनके अंदर जो है खुद एतमादी पैदा करते हैं। इसीलिए एक निडर कौम अगर कोई है दुनिया में तो अरब कौम कहा जा सकता है। अरब कौम जो है बहुत ही निडर कौम है, क्योंकि छोटी छोटी बातों पर डांटना, हम जिसको शरारत कहते हैं, छोटी छोटी बात पर हम कहते हैं ये शरारत करता है, ये बदतमीज़ी करता है, ये शैतान है, ऐसे वह अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। लेकिन वहाँ पर जो है बच्चों के जो छोटे छोटे जो है चीज़ों पर ज़्यादा डांटते नहीं हैं, बल्कि जो है उनको समझाते हैं, अच्छे अंदाज में समझाने की कोशिश करते हैं। तो ये जो है उनके दिलों में एक खुद एतमादी पैदा करती है। तो लिहाजा बेजा सख्ती ये बिल्कुल जायज़ नहीं है, इसको जो है बदलना चाहिए। और उसके साथ माँ बाप जो है बच्चों के हकूक़ में से माँ बाप पर यह हक़ बनता है कि बच्चों को मुनासिब वक्त दें। आज की इस मसरूफ़ दुनिया में माँ एक तरफ मसरूफ़ है तो बाप दूसरी तरफ मसरूफ़ है, कमाने में लगे हुए हैं, बच्चों के लिए जोड़ने में लगे हुए हैं। लेकिन मसला तब आता है जब बच्चे हाथ से निकल जाते हैं, बच्चों में जो है बेजा हद से ज़्यादा लाड़, हद से ज़्यादा जो है प्यार करने की वजह से उनको जो है उन पर बेजा पैसे खर्च करते हैं, लेकिन उनको जो है सही वक्त नहीं देते। उनके बच्चों की जो परेशानियां हैं, उन परेशानियों को कैसे वो जो फेस करें, कैसे उन मसाइल को वो हल करें, इसके लिए माँ बाप मुनासिब मशवरा नहीं दे पाते। बच्चों के भी कुछ मसाइल होते हैं, कुछ परेशानियां होती हैं जिसका जो है वो जिक्र करना चाहते हैं, तो वो जो सेफ समझते हैं अपने माँ बाप को, माँ बाप पर
उनका एतमाद होता है, उनका भरोसा होता है, लिहाजा माँ बाप से ही जो वो अपनी बातें जो है शेयर करना चाहते हैं। तो लिहाजा माँ बाप के लिए ज़रूरी है कि बच्चों को जो अपना वक्त दें। आप जितना वक्त उनके लिए देंगे उतना जो है उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस पैदा होगा, उन्हें जो है वो अपने आप को बहुत सेफ फील करेंगे, और कोई भी एक डिसीजन अगर जो है उनको लेना हो तो उसमें माँ बाप के मशवरे ये बहुत ही उनके लिए कारआमद होंगे, मुफीद होंगे। ये दूसरी बात है। और तीसरी बात है कि औलाद में हरगिज़ फ़र्क मत कीजिए, औलाद में हरगिज़ फ़र्क मत कीजिए। ये माँ बाप की जिम्मेदारी है कि तमाम बच्चों के साथ एक जैसा बर्ताव करें। ऊंच नीच बच्चों में ये जो है बच्चे बहुत ही जो है नोटिस करते हैं। आप देखते होंगे बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं, वो समझते हैं। हम ये समझते हैं कि बच्चों को ये चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, लेकिन हर चीज़ को नोट करते हैं और उसको जो है ये चीज़ उनके दिलों में एक बहुत बड़ा जो है एक डर या जो है खदशा पैदा करता है या नफरत पैदा करता कर देती है। तो लिहाजा माँ बाप को चाहिए कि बच्चों के दरमियान इंसाफ का मामला करें। इअदिलू बैना औलादिकुम। नुमान इबन बशीर रज़ी अल्लाहु अन्हु, इनके वालिद बशीर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नुमान के लिए हदिया देना चाहता हूँ, मैं नुमान के लिए एक तोहफ़ा देना चाहता हूँ। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या ये तोहफा आपने अपने दूसरे बच्चों को भी दिया? कहा कि नहीं। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इअदिलू बैना औलादिकुम, अपने बच्चों के दरमियान इंसाफ का मामला करो। हाँ, कुछ बच्चे बहुत ही होशियार होंगे, लेकिन कुछ बच्चे उनके अंदर ज़्यादा होशियारी ना होगी, लेकिन अल्लाह ने किसी को भी बेकार पैदा नहीं किया। हर एक का अलग अलग टैलेंट होता है, हर एक के पास अलग अलग हुनर होता है। किसी के अंदर बोलचाल की सलाहियत होती है, महारत होती है, तो किसी को जो है लिखने में ज़्यादा महारत होती है। तो लिहाजा अल्लाह ने हर इंसान को अलग अलग हुनर के साथ पैदा किया है, तो उस टैलेंट को ढूंढ निकालना ये माँ बाप की जिम्मेदारी है। माँ बाप की ये जिम्मेदारी है कि बच्चों के अंदर क्या महारत है उसको ढूंढ कर उसके हिसाब से उनकी रहनुमाई करना, ये बहुत ज़रूरी है। बच्चों में जो है बस हम देखते हैं कि एक बच्चे को अच्छे कपड़े लेकर दे देते, दूसरे बच्चे को जो मामूली कपड़े लेकर दे दिए, या जो है जो घर में आखिरी बच्चा होता है उसे ज़्यादा लाड़ो प्यार किया जाता है, जो दूसरे बच्चे होते हैं उनसे जो है ज़्यादा मोहब्बत का इजहार नहीं किया जाता, ये सब गलत है। और इसी तरह से हम देखते हैं कि अगर लड़की हो तो उसे जो है नज़रअंदाज कर दिया जाता है, लेकिन अगर लड़का हो तो उसे ज़्यादा मोहब्बत दिखाई जाती है। तो ये सारी चीज़ें जो है ये एक जिम्मेदारी है अल्लाह के पास, इसके बारे में ज़रूर पूछ होगी। तो लिहाजा लड़का हो या लड़की, उनके दरमियान इंसाफ का मामला करना चाहिए, इंसाफ का मामला करना चाहिए। जो भी तोहफा है, अगर जो है 100 रुपये का तोहफा अगर जो लड़के को दिया जाता है तो लड़की को भी जो 100 रुपये का तोहफा लेकर देना चाहिए। हाँ, चीज़ें अलग हो सकती हैं, लेकिन उसका जो उसकी जो कीमत हो वो मुनासिब हो, इस बात का ख्याल माँ बाप की जिम्मेदारी है। और इसी तरह से माँ बाप जो है, माँ बाप पर ये जिम्मेदारी बनती है कि बच्चों के जो पढ़ने की जो चीज़ें हैं उस पर जो नज़र रखें, वो क्या देख रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, इसको भी जो नज़रअंदाज ना करें। ठीक है, आजकल क्या होता है, बच्चों को मोबाइल फ़ोन दे दिया जाता है कि तुम देखो, मोबाइल फ़ोन हाथ में दे दिया जाता है और जो है माँ बाप जो है अपनी दुनिया में मसरूफ़ रहते हैं। ये गलत है, इससे जो है
इससे क्या होता है, इससे जो है पता नहीं चलता कि बच्चे जो है किससे मुतासिर हो रहे हैं। उनके अंदर अगर बेदीनी फैल रही है, उनके अंदर अगर कुफ्र फैल रहा है, तो ये इसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए अगर जो है उन्हें किसी किताब का मुताला करना हो या कोई चीज़ देखना हो, कोई वीडियो देखनी हो, तो उसमें भी रहनुमाई करें। ऐसी आज़ादी दें जिसमें हद हो कि आप हर चीज़ देख सकते हैं लेकिन ये चीज़ें नहीं देख सकते आप। मतलब एक आज़ादी देकर उसमें भी जो एक जो है उनको कैद करना, इसको जो है कहा जाता है। इससे क्या होता है, बच्चों के अंदर जो है ये ख्याल होता है कि माँ बाप जो है मेरी पूछगछ कर रहे हैं, और जो उसका उसका और अगर मैं कुछ मैंने कुछ गलती की तो जो है माँ बाप मुझे सज़ा देंगे। इस बात का जो है ख्याल बच्चों के दिलों में आता रहेगा। तो लिहाजा बच्चों को जो चीज़ें देखते हैं उसकी जो रहनुमाई माँ बाप पर ज़रूरी है। एक आलिम ने कहा कि मेरे पास एक साहब आए, उन्होंने कहा कि मेरा बेटा कमरे में है, उसके पास लैपटॉप है, वो क्या देख रहा है, कुछ गलत देख रहा है, लेकिन मैं उससे जो है डरा नहीं पाता हूँ। मेरे और उसके दरमियान एक हद फासिल है, एक गैप है, और जो है मैं अगर कुछ कहूँगा तो जो है मुझे डर है कि कोई और कदम ना उठाए, कोई गलत इकदाम ना उठाए। क्योंकि आज देखते हैं कि बच्चे जो है ज़रा ज़रा सी बात पर गलत कदम उठा लेते हैं। एक साल पहले शायद लड़का जो है, चेन्नई ही का एक वाकया है कि एक मुसलमान लड़का रोज़ा रखा हुआ था, और उसने जो है वो प्लस टू पढ़ने वाला एक लड़का ऑनलाइन में रम्मी कुछ खेल कर जो उसने जो पैसे उसमें गवा दिए, मतलब उस ज़ाया कर दिए, तो माँ बाप के डर से उसने सुसाइड कर लिया। तो ऐसे जो है ऐसे बहुत सारे वाकयात के जो है उनके अंदर एक प्रॉब्लम को फेस करने की हिम्मत उनके अंदर नहीं होती। हाँ, अगर कोई गलती कर दिए हैं तो जो है फौरन जो है उससे पहले ही जो है माँ बाप जो है उस पर नज़र रखें। माँ बाप को ये मालूम होना चाहिए कि बच्चा क्या गेम खेल रहा है, बच्चा क्या देख रहा है। इसमें कोताही का नतीजा है, लापरवाही का नतीजा इतना बड़ा जो है उनको जो है भुगतना पड़ रहा है। तो लिहाजा हमें चाहिए कि हमारे बच्चों की जो है निगरानी करें कि वो क्या गेम्स खेलते हैं और क्या वीडियोस देखते हैं, किससे बात करते हैं। ये सारी चीज़ों की निगरानी माँ बाप की जिम्मेदारी है। तो उस आलिम से जब उन्होंने पूछा कि मेरा बेटा कुछ गलत चीज़ें देख रहा है लेकिन मैं उसे रोक नहीं पा रहा हूँ, आप कुछ ऐसा मशवरा दीजिए कि जो है सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। तो उस आलिम ने मशवरा दिया कि आप जो है वो जो सिस्टम है कंप्यूटर है आप जो है हॉल में शिफ्ट कर दीजिए, हॉल में शिफ्ट कर दीजिए। इससे जो है बच्चे के अंदर जो है एक डर पैदा होगा और जो है ऐसी गलत चीज़ें देखने से जो वो बाज आ जाएगा। क्योंकि अकेला इंसान, अकेला जवान लड़का अगर जो कमरे में है तो उसे शैतान बहका सकता है। खाली अगर ये जो तन्हापन है, ये जो एक नौजवान लड़का या लड़की के लिए बहुत ही मुजिर है, बहुत ही नुकसानदेह है। कभी बच्चों को, खासतौर से नौजवान बच्चों को अकेले नहीं छोड़ना चाहिए, उनको जो अकेले में जो है रहना नहीं चाहिए, इसका जो है ख्याल रखें। और उसके बाद एक अहम जिम्मेदारी माँ बाप पर यह होती है कि बच्चों को बड़ों का एहतराम सिखाएं। घर में अगर कोई आते हैं तो बच्चों को सिखाएं कि उनको सलाम करो, उनसे खैरियत दरियाफ्त करो, उनकी क्या ज़रूरत है जाकर जो पूछ कर आओ। ऐसे जो है बड़ों का एहतराम जो है सिखाएंगे तो इससे जो है बच्चों में एक अदब पैदा होगा, अच्छे अखलाक पैदा होंगे। और अपने घरों में उन्हीं लोगों को इजाज़त दीजिए जो घर में आकर इस्लाह कर सकते हैं। अगर कोई फसाद पैदा करने वाले हों तो हरगिज़ उनको जो घर में इजाज़त ना दीजिए। क्योंकि बाज़ लोगों को घर में बुला लेते हैं और परेशान बैठे थे कि कैसे इनको वापस भेजें, क्योंकि उनके बात करने का अंदाज़,
अचानक अचानक मुंह से गालियां निकल जाती हैं बाज लोगों से, ऐसे लोगों को घर में बुलाना खुद एक मुसीबत है, हमारे ईमान के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। तो लिहाजा घर में उन्हीं लोगों को बुलाएं जिनसे हमारा हमारे ईमान की हिफाजत हो। और आजकल ये देखा जाता है बाज घरों में, मुस्लिम खानदानों में ये देखा जाता है कि बच्चों को, बच्चे गाली देने पर माँ बाप खुश होते हैं, मेरा बच्चा ऐसे गाली देता है, मेरा बच्चा ऐसे गाना गाता है, मेरा बच्चा ऐसे नाचता है, ऐसे डांस करता है, इस पर माँ बाप खुश होते हैं। लानत है, गलत बात है, गलत बात है। इससे जो है बच्चों की तरबियत नहीं बल्कि जो उनका बिगाड़ हो रहा है, और यही बच्चे आगे बढ़कर तुम्हारे लिए मुसीबत बनने वाले, यही बच्चे आगे बढ़कर तुम्हारे लिए वबाल जान बनने वाले। कोई भी चीज़ उस वक्त कुछ देखने में सुनने में कुछ उसका जायका अच्छा होगा, उसका मज़ा अच्छा लगेगा, लेकिन उसका जो अंजाम है, उसका जो अंजाम है ये बहुत बुरा है। तो लिहाजा बच्चों में संजीदगी, सीरियसनेस पैदा करने की कोशिश करें, बड़ों का एहतराम करना सिखाएं, बड़ों का एहतराम करना सिखाएं। हसन और हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हुमा से के बारे में आता है कि उन्होंने एक साहब को देखा, एक सहाबी को देखा वज़ू करते हुए, और वो गलत वज़ू कर रहे थे, उनको वज़ू करना नहीं आ रहा था, और इन दोनों ने उनको उनसे जाकर कहा कि चचा हम लोगों के, आप जो है देखिए कि हमें से कौन अच्छा वज़ू करता है, और आप जो है फैसला कीजिए, हमें जो है सिखाइए कि हमें से कौन अच्छा वज़ू करता है। तो उन्होंने जो है कहा कि ठीक है आप लोग वज़ू करके दिखाइए। तो दोनों ने एक जैसा वज़ू करके दिखाया, तो सहाबी बहुत खुश हुए कि इन बच्चों की इस्लाह का तरीक़ा देखिए, ये नहीं कहा कि आप गलत वज़ू करते हैं, बल्कि उन्होंने जो है उस बड़े सहाबी का एहतराम करते हुए और ऐसी कोई बात ना करते हुए जिससे उनका उनको जो ठेस पहुंचे, उन्होंने उनकी इस्लाह भी कर दी और जो है उनका एहतराम भी उन्होंने बरकरार रखा। ये होता है कि बड़ों का एहतराम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीरना वलम यारिफ शर्फ कबीरना, कि हम में से वो शख्स नहीं है जिस जो अपने अपने में से छोटों पर रहम ना करे और बड़ों के जो इज्जत है उसको ना जाने, यानी बड़ों की इज्जत ना करे और छोटों पर रहम ना करे, वो हम में से नहीं है। तो लिहाजा बच्चों को ये सिखाना चाहिए कि हमेशा जो है छोटों के साथ अच्छा बर्ताव करें। गली में खेलने जाते हैं, मैदान में खेलने जाते हैं, स्कूल में खेलते हैं, तो छोटों के साथ अच्छा बर्ताव करना, किसी पर जुल्म करना, किसी पर ज़्यादती करना, ये जो है अगर उस अगर कोई कंप्लेंट आती है तो फौरन जो है उस पर मुतनबी होना चाहिए, उनकी तरबियत पर जो है ज़ोर देना चाहिए और उनको समझाना चाहिए। नसीहत ये बहुत बड़ी चीज़ है। और उसके बाद बास घरों में ये भी देखा जाता है कि माँ बाप के पास वक्त नहीं होता तो अपने बच्चों को नौकरों के हवाले कर देते हैं, खदामात के हवाले कर देते हैं, जो घर में काम करने वालियाँ होती हैं उनके हवाले कर देते हैं। अब हम जानते हैं कि उनके बात करने का अंदाज़ क्या होता है, उनका रहन सहन कैसा होता है, उनकी बोलचाल कैसी होती है, जो बड़े घर होते हैं, बड़े घरों में ये सारी चीज़ें होती हैं, तो इससे जो है बच्चे बिगड़ने का अंदेशा हो सकता है या जो है बच्चों के साथ जो कुछ गलत हो सकता है। तो लिहाजा इस पर जो है ज़ोर देना चाहिए कि जो है बच्चों को हमेशा माँ बाप जो है उनकी निगरानी करें, इसका भी एहतमाम करना ज़रूरी है। और बच्चों के सामने माँ बाप हरगिज़ हरगिज़ लड़ाई झगड़ा ना करें, ये ज़रूरी है, क्योंकि माँ बाप ये बच्चों के लिए एक रोल मॉडल होते हैं, एक नमूना होते हैं। माँ बाप में जो सिफात होती हैं वही सिफात बच्चों में आती हैं। अरबी में एक मुहावरा है कि अल इर्कु दस्सासुन, मतलब बाप में जो सिफत होती है वही सिफत बेटे में आती है। बाप अगर अच्छे अखलाक वाला हो तो बेटे के अंदर भी वो अच्छे अखलाक आते हैं, बाप अगर रजील हो तो बच्चे के अंदर भी वो
रजालत नज़र आती है। तो लिहाजा हमारे अखलाक को सुधारने की कोशिश करें, हमारे बोलचाल के अंदाज को सुधारने की कोशिश करें। माँ बाप जो है कभी बच्चों के सामने हरगिज़ हरगिज़ ना लड़ें, इससे जो है बच्चों के अंदर एक गलत फहमी पैदा होती है और वही तरीक़ा जो है आगे जाकर वही आदतें बच्चों में भी आती हैं। तो लिहाजा माँ बाप बच्चों के लिए एक नमूना होने की वजह से नमाजी बनकर माँ बाप जो है नमाजी बने, बच्चों बच्चे जो है अगर माँ बाप को नमाज पढ़ता देखें तो बच्चों में ऑटोमेटिक वो आदत पैदा हो जाती है। आप हज़ार बयान कर लीजिए, आप उनको हज़ार नसीहतें कर लीजिए, जब तक कोई अच्छा काम आप नहीं करते बच्चों में वो असर नहीं करता। तो लिहाजा हज़ार बातों से बेहतर है एक अमल, अगर आपने वो कर लिया तो बच्चों में जो है वो खुद ब खुद बच्चे उससे मुतासिर होते हैं। हम ये कहते हैं कि जो मेरा बच्चा जो है नमाज नहीं पढ़ता, पहले अगर वो आपको देखे नमाज पढ़ता हुआ तो बच्चों में वो आदत आएगी। बहुत सारे घरों में ये होता है कि माँ बाप नमाज नहीं पढ़ते, बच्चों को पढ़ने की ताकीद करते हैं। माँ बाप जो है उस वक्त कुछ सीरियल्स देखते होते हैं, टीवी देखते हैं और बच्चों से कहते हैं कि तुम जाके होमवर्क करो, तुम जाके जो है अपना सबक पढ़ो, ये कहाँ से जो है असरअंदाज होगा। तो लिहाजा जब तक माँ बाप जो है अमल नहीं करते बच्चे उस पर हरगिज़ जो अमल नहीं कर सकते। ये बच्चों की जो है एक साइकोलॉजी है, बच्चों की एक नफ्सियात है कि माँ बाप को वही करेंगे जो माँ बाप को करता देखेंगे। तो लिहाजा माँ बाप के लिए ज़रूरी है कि बच्चों के सामने अच्छे अल्फाज का इस्तेमाल करें, अच्छे अखलाक का इजहार करें, इबादत करते हुए बच्चे उनको देखें, इसकी कोशिश करें कि घर में एक इस्लामी माहौल, घर में इस्लामी माहौल हो जहाँ पर क़ुरान की तिलावत, नमाजों की पाबंदी, अल्लाह के अंबिया के किस्से सुनाए जाते हों, जहाँ पर अच्छे अखलाक का मुजाहरा होता हो, यही इस्लामी माहौल या इस्लामी ख़ानदान कहा जाता है। तो लिहाजा माँ बाप को जो है इन तमाम चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, माँ बाप को ये ज़रूरी है कि बच्चों के लिए अच्छी नसीहत करें, जैसे लुक्मान अलैहिस्सलाम ने किया था। लुक्मान अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे को जो पहली नसीहत की वो ये की कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्ला इन शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि ऐ मेरे बेटे तो अल्लाह के साथ शिर्क ना कर, क्योंकि शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है। दुनिया में जितने जुल्म होते हैं, जितने जुल्म हो रहे हैं, उन तमाम जुल्मों से सबसे बड़ा जुल्म ये है कि इंसान अल्लाह की बनाई हुई धरती पर, ज़मीन पर रहते हुए, अल्लाह की हवा को सांस लेते हुए, अल्लाह की दी हुई नियामतों को इस्तेमाल करते हुए अल्लाह के साथ गद्दारी करे। ये गद्दारी है, ये गद्दारी है, यानी अल्लाह के साथ शिर्क जो होता है ये जो है अल्लाह के साथ गद्दारी है। इंसान हर उस चीज़ को बर्दाश्त कर लेता है जो बीवी गलती करती, हर गलती को बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन अगर उसकी बीवी उसके साथ गद्दारी करे तो बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक गैरतमंद इंसान अपनी बीवी की हर गलती को माफ़ कर सकता है, लेकिन कभी अपने अगर उसके साथ जो गद्दारी करे तो हरगिज़ माफ़ नहीं कर सकता। इंसान अगर इतना गयूर है, इंसान अगर इतना गैरतमंद है, ज़रा सोचिए कि रब्बुल आलमीन कितना गैरतमंद होगा। अल्लाह को भी गैरत होती है, अल्लाह को भी गुस्सा आता है। अगर अल्लाह ने जो है अपने गुस्से का इजहार किया तो दुनिया में कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी। अगर अल्लाह ने मुआखज़ा करना शुरू किया तो दुनिया में कोई चीज़ बाकी नहीं रहेगी। वलो युआखिदुल्लाहु अन्नास बिमा कसबू मा तरक अला ज़हरिहा मिन दाब्बा, अगर फौरन फौरन अल्लाह मुआखज़ा करना शुरू कर दे तो दुनिया में कोई चीज़ नहीं बचेगी। तो लिहाजा हमें चाहिए कि अल्लाह की कुदरत और उसकी ताकत, उसकी अजमत, उसकी किबरियाई और उसकी बड़ाई बच्चों के दिलों में हम जो है भर भर के जो है
بتائیں اور جو ہے ان کو ایک اچھا مسلمان بنانے کی کوشش کریں, شرک سے بچانے کی کوشش کریں, خود بچانا ہی نہیں بلکہ ان کے لیے دعا بھی کریں. نبی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی, کیا دعا؟ رحمک اللہ, وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام, کہ پروردگار مجھے اور میری نسل کو, میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچا لے. تو خود بھی شرک سے بچنا اور اپنے خاندان والوں کو, خاص طور سے اپنے بچوں کو شرک سے بچانا, یہ ہر ماں باپ کی ذمہ داری ہے. اس کے بعد لقمان علیہ السلام کی جو نصیحتیں ہیں بہت زبردست نصیحتیں ہیں, اقیم الصلاۃ, کہ اے میرے بیٹے تم نماز قائم کرو, وامر بالمعروف ونہی عن المنکر, نیکی کا حکم دو برائی سے روکو, اور صبر کرو, اللہ کی جب آزمائش آتی ہے تو اس میں صبر کرو, اپنی آواز کو اونچی نہ کرو, اور زمین پر تکبر کے ساتھ نہ چلو, اور یہ جان لو کہ جو ہے اللہ کو ہر چیز کی خبر ہے, اللہ کو ہر چیز کی خبر ہے. تو اس طرح کی نصیحتیں اپنے بچوں میں جو ہے بار بار ان کو کرنا, خود بھی دین سیکھنا اور بچوں کو بھی دین سکھانا, یہ ماں باپ کی ذمہ داریاں ہیں. اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں, انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملنے پر ہم بات کریں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہم تمام کو بولنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ماں باپ کو ان کی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنے اور ان کی دنیا اور آخرت بنانے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.